Today we are starting with our practicals of computer applications in power system. And the first experiment that we are going to conduct is form the incidence matrices of a given power system and verification of the identities AB into K transpose is equal to U, AL is equal to BL into K transpose, and CB is equal to minus BL transpose. So for this, we have already done these three identities. We have already proved these three identities in the problems which we have solved in the unit number one. So that's why we are going to take this experiment in the MATLAB. So you all have learned MATLAB, and now with the help of MATLAB, we are going to conduct this experiment. So what is the objectives of this experiment is formation of the incidence matrices for the given power system network. And the background is that we all know that in order to analyze the power system network, we have to do the mathematical modeling of the power system network. And in order to do the mathematical modeling of the power system network, we have to convert the power system network into a graph, and then from the graph we convert it into tree and co-tree, and then we make different matrices. We have already learned seven matrices, that is element node incidence matrix, bus incidence matrix, then basic cut set incidence matrix, branch path incidence matrix, basic loop incidence matrix. All these matrices we have already learned. So this matrices plays a very important role in the singular transformation technique, and by forming the Y bus, we can do the mathematical analysis of any given power system network. So today we are going to see this, how it can be done using MATLAB. We are going to use MATLAB 2010 for this, and for this we have to apply the result. So when you will write the manuals, now manuals are available with us, but due to this pandemic situation, I don't think any one of you will be able to come to the college and issue the lab manuals and start writing on that, right? So what we will do is we will write all the contents in your copy itself. आप लोगों को क्या करना है, अपने कॉपी में ये सारी चीजें लिखनी है, और जब गूगल फॉर्म आएगा आपको उसमें पीडीएफ लिंक अपलोड करने के लिए स्पेस दिया जाएगा, वहां पर आपको उसका पीडीएफ का लिंक में अपलोड कर देना है. इन दिस वे वी आर गोइंग टू कंडक्ट अवर एक्सपेरिमेंट्स और द लैब मैनुअल्स. इज इट क्लियर एवरीवन? फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, आप लोगों को लैब मैनुअल्स कैसे करना है. लैब मैनुअल्स जैसे हम यहाँ पर दिखा रहे हैं, आपको क्वेश्चंस उसी दिन पता चल जाएंगे कि ये सारे क्वेश्चंस हमको निकाल के रखने हैं. सो प्लीज टेक आउट ऑल दोस क्वेश्चंस, एंड देन यू हैव टू राइट ऑल दिस क्वेश्चंस इन योर कॉपी एंड इन योर लूज पेजेस, एंड देन व्हेन वी विल सर्कुलेट द अटेंड गूगल फॉर्म लिंक, इन दैट गूगल फॉर्म लिंक यू विल हैव टू अपलोड दैट क्वेश्चनेयर्स, यू हैव टू फाइंड इट आउट. Okay, all why we are doing all these things, because you all know this is your final year, and everything is going on in the online platform. So your practicals are also being performed in the online platform, and in this online platform only all the evaluations also will be done. आपको बाद में जो exams है, अगर आपके exams तक pandemic situation clear हो गया तो ये सारी चीजें आपको hard copy में करनी है. अगर clear में कैसे करने वाले है ये हम यहाँ पर देखेंगे. सो फॉर दैट वी विल रिक्वायर द बस. सो लेट मी टेक वन प्रॉब्लम विच वी हैव ऑलरेडी सॉल्व इन द यूनिट नंबर वन. सो यूनिट नंबर वन में हमने जो प्रॉब्लम लिया हुआ था, लेट अस टेक दैट प्रॉब्लम एंड ट्राई टू राइट द थिंग्स इन द MATLAB. MATLAB में हम इसे लिखने की कोशिश करते हैं. सो लेट मी शेयर द क्वेश्चन फर्स्ट. Those who have attended the lectures, उनके पास already ये सारी चीजें है question के form में, तो ये सारी चीजें आपको question के form में लिखनी है. यहाँ पर मैं आपको एक power system network share करूँगा, और
उससे रिलेटेड आप लोगों को अपने जो प्रॉब्लम है वो नोट डाउन करना है। सो दिस इज अवर प्रॉब्लम। दिस प्रॉब्लम वी हैव ऑलरेडी डन इन द क्लास। सो यू ऑल हैव टू ड्रॉ द डायग्राम इन दिस ब्लैंक स्पेस। ओके, सो हियर इन द पावर सिस्टम नेटवर्क दिस आई विल सर्क्यूलेट पीडीएफ। आई विल बी सर्क्यूलेटिंग इन योर गूगल क्लासरूम। फ्रॉम देयर यू कैन नोट डाउन द पॉइंट्स दैट हैज टू बी रिटन। सो एम पावर सिस्टम नेटवर्क। पावर सिस्टम नेटवर्क के जगह पे आपको क्या बनाना है, ये डायग्राम बनाना है। ठीक है, दिस डायग्राम इज टू बी प्रिपेयर्ड पावर सिस्टम नेटवर्क। और उसके ऊपर से ग्राफ आपको बनानी है, और ग्राफ बना के फिर हम एक एक करके इसे मैटलैब में लिखना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, सो आई विल शो यू हियर हाउ वी विल यूज द मैटलैब। सो लेट अस फर्स्ट टेक द ए मैट्रिक्स, क्योंकि हमारे पास ए बी है। तो हमें ए बी कहाँ से मिलेगा? ए बी आपने ऑलरेडी अवेलेबल है। सो लेट मी राइट द ए बी मैट्रिक्स हियर। सो ए बी इक्वल टू क्या है, जो ए मैट्रिक्स यहाँ पे हमने ऑलरेडी यूनिट वन में ये प्रॉब्लम सॉल्व किया हुआ है। दोज हु हैव अटेंडेड द लेक्चर दे माइट बी हैविंग दिस विद देम। जिन्होंने लेक्चर्स अटेंड नहीं किया है, वीडियोस मैंने ऑलरेडी सर्कुलेट किया हुआ है गूगल क्लासरूम में, वहां से आप लोगों ने चेक कर लेना है। और वहां से चेक करके आपको ये प्रैक्टिकल में लिखना है। ठीक है, सो ए बी इज दिस पार्ट। ऊपर का जो पार्ट है ये ए बी है, आपको यहाँ पे दिखेगा -1 0 0 0 0 -1, +1 -1 0। दिस इज ए बी। एंड वॉट अबाउट ए एल? वॉट इज ए एल? ए एल इज इक्वल टू 0 1 -1, देन 0 1 -1, ये ए एल है। सो लेट अस राइट दिस इन मैटलैब। मैटलैब में ये कैसे लिखा जाता है, लेट अस सी। सो आई हैव ओपन द मैटलैब हियर। मैटलैब का जो स्क्रीन है ये मेरे पास अभी ओपन है। यहाँ पर मैटलैब के स्क्रीन में मैं क्या करूंगा, ए एल लिखूंगा। ठीक है, सो यू कैन जूम योर स्क्रीन। आप लोग स्क्रीन को जूम कर सकते हो। जूम करके आपको दिखेगा कि मैटलैब में ये हम कैसे लिखते हैं। सो इन मैटलैब दिस यू हैव लर्न्ड इन योर फोर्थ सेमेस्टर सीपी। फोर्थ सेम के सीपी में आपने मैटलैब में मैट्रिक्स कैसे लिखा जाता है ये ऑलरेडी किया हुआ है। सो वी विल राइट हियर 0 -1, देन 0, देन 0। दिस इज द फर्स्ट रो। देन फॉर सेकेंड रो आई हैव टू पुट ए सेमी कोलन। सेकेंड रो के लिए हमें क्या करना होता है, सेमी कोलन देना होता है ना। सो मैं सेमी कोलन दूंगा और उसके बाद सेकेंड रो लिखूंगा। सेकेंड रो में क्या है, 0 0 -1। एंड देन थर्ड रो, थर्ड रो में क्या है, 1, देन -1, एंड देन 0। देन आई विल कंप्लीट द ब्रैकेट। सो दिस इज माई ए एल, सॉरी ए बी। ए बी है तो इसको मैं नाम दे दूंगा ए बी इस तरीके से। तो ये मुझे मिलेगा ए बी मैट्रिक्स। व्हेन आई विल पुट एंटर यू विल सी दैट मुझे ये मैट्रिक्स मिल गया, -1 0 0 0 0 -1 1 -1 0, इस तरीके से मुझे ए बी मिल गया। ठीक है, अब ए एल हम टाइप करेंगे वैसे ही, ए एल इज इक्वल टू। ठीक है, ए एल इज इक्वल टू क्या है, ए एल इज इक्वल टू ब्रैकेट के अंदर फिर 0 1 -1 सेमी कोलन 0 1 -1। सो इस तरीके से हमने ये ए एल ले लिया, और ए एल लिख के हम जब एंटर करेंगे तो हमें ए एल भी मिल जाएगा। ए एल इज इक्वल टू इन दिस वे दिस मैट्रिक्स। ओके, इज इट क्लियर एवरीवन? एक्सपेरिमेंट कैसे हो रहा है, सबको ध्यान में आ रहा है? दिस इज योर फर्स्ट एक्सपेरिमेंट। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट हमें इस तरीके से मिल रहा है। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में हम क्या कर रहे हैं, जो हमने मैट्रिसेस निकाले थे उनके आइडेंटिटीज हम प्रूव कर रहे हैं। ठीक है, नाउ वी विल गो टू द नेक्स्ट मैट्रिक्स। नेक्स्ट मैट्रिक्स क्या है हमारा, नेक्स्ट मैट्रिक्स है हमारा ब्रांच पाथ इंसिडेंस मैट्रिक्स। के चाहिए हमको, के मिलेगा तभी हम के ट्रांसपोज निकाल पाएंगे, है ना। तो के हमारे पास इस तरीके से अवेलेबल है, के इज इक्वल टू -1 0 -1, देन 0 -1 0 0 0 -1, दिस इज के। ठीक है, तो अभी हम के इनपुट करेंगे हमारे मैटलैब में। तो के इनपुट करेंगे तो कैसे दिखेगा, लेट अस सी।
how this MATLAB will look like in K. So K is equal to bracket mein phir minus 1, 0, minus 1, then semicolon 0, minus 1, 0, semicolon 0, 0, minus 1 और ब्रैकेट क्लोज, इस तरीके से हमें मिलेगा के। ठीक है, अब हमारे पास ए बी आ चुका है, के आ चुका है, तो हमारा फर्स्ट आइडेंटिटी हम प्रूव कर सकते हैं। व्हाट इज द फर्स्ट आइडेंटिटी? फर्स्ट आइडेंटिटी इज ए बी इंटू के ट्रांसपोज इज इक्वल टू यू। सो लेट अस प्रूव द फर्स्ट आइडेंटिटी। सो हम फर्स्ट आइडेंटिटी प्रूव करने के लिए यहाँ पर ए बी को के ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करेंगे, तो मैं यहाँ लिखूंगा फिर ए बी, फिर मल्टीप्लाई के लिए एस्टेरिस्क और के ट्रांसपोज। अगर आपको याद होगा, आप लोगों ने फोर्थ सेम सीपी में पढ़ा हुआ है मैटलैब में, ट्रांसपोज अगर करना है तो हमें डैश देना होता है। डू यू ऑल रिमेम्बर दिस? किसी को याद है? फोर्थ सेम सीपी में हमने लास्ट दो यूनिट मैटलैब के थे, तो उसमें हमने ये पढ़ा था, मैंने ही पढ़ाया था आप लोगों को। तो इफ यू ऑल रिमेम्बर दिस, तो के ट्रांसपोज अगर हमें करना है तो के डैश करना है। ठीक है, तो समहाउ कुछ मिस्टेक आ गया हमारा यहाँ पे, तो वी नीड टू चेक दिस के मैट्रिक्स हमने सही से इंसर्ट किया है कि नहीं, ये हमने चेक कर लेना है एक बार। ठीक है, तो ये एक बार क्रॉस चेक हो जाता है तो हमें ये यूनिटी मैट्रिक्स आना चाहिए 1 1 1। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट बेसिक लूप है और ब्रांच पाथ है, सॉरी बेसिक कट सेट इंसिडेंस मैट्रिक्स है। सो बेसिक कंसेप्ट इन कट सेट इंसिडेंस मैट्रिक्स इस तरीके से है। आई थिंक हमने किसी दूसरे प्रॉब्लम का के ले लिया था, इसलिए हमारा रिजल्ट थोड़ा सा गलत आया, बट सेम प्रॉब्लम का अगर के हम लेंगे तो 1 1 1 हमें ये डायगनल में मिलना चाहिए। सो इन दैट वे अवर फर्स्ट एक्सपेरिमेंट विल गेट प्रूव। लेट अस इंसर्ट नाउ बी। हमारे पास नेक्स्ट आइडेंटिटी क्या है? लेट अस सी, लेट अस ट्राई टू राइट दैट। नेक्स्ट है हमारे पास सी बी इक्वल टू माइनस बी एल ट्रांसपोज। सपोज वी टेक दिस, बिकॉज के दूसरे प्रॉब्लम का ले लिया शायद हमने, इसलिए हमें डिजायर्ड इनपुट नहीं मिला। सो लेट अस राइट बी एल, बी एल लिखते हैं यहाँ से। सो बेसिक कट सेट यहाँ पर तीन थे, तो बी एल हमारा यहाँ क्या होना चाहिए? बी एल हमारा होना चाहिए माइनस वन वन माइनस वन और माइनस वन वन माइनस वन, ये होना चाहिए। तो लेट अस सब्स्टिट्यूट दैट। आई विल क्लियर ऑल द थिंग्स, प्रीवियसली जो था वो सब क्लियर कर देते हैं हम। सपोज वी टेक नाउ बी एल, सो बी एल हम एंटर करते हैं, बी एल, बी एल इज इक्वल टू ब्रैकेट्स माइनस वन वन माइनस वन, सॉरी सेमी कोलन माइनस वन वन माइनस वन ब्रैकेट क्लोज। सो दिस इज माई बी एल। लेट अस सी सी बी, सी बी भी हमने निकाला हुआ है। सो दिस पोर्शन अपर पोर्शन इज सी बी, तो सी बी क्या है? सी बी इज इक्वल टू वन वन माइनस वन माइनस वन वन वन। तो इसे हम इंसर्ट करते हैं अभी हमारे सिस्टम में, तो सी बी इज इक्वल टू ब्रैकेट ओपन वन वन सेमीकोलन माइनस वन माइनस वन सेमीकोलन फिर वन वन और ब्रैकेट क्लोज। दिस इज अवर सी बी। अब सपोज हम थर्ड आइडेंटिटी प्रूव करते हैं, तो थर्ड आइडेंटिटी हमारा सी बी इज इक्वल टू माइनस बी एल ट्रांसपोज। तो यहां पर हम लिखेंगे फिर माइनस बी एल ट्रांसपोज। सी बी तो हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है, बी एल ट्रांसपोज को हम क्या करेंगे? माइनस कर देंगे बी एल ट्रांसपोज को। तो लेट अस सी कि बी एल ट्रांसपोज को अगर हम माइनस करते हैं तो क्या होगा। सपोज मैं एक नया मैट्रिक्स देता हूं एक्स, और उसको मैं इक्वेट करता हूं माइनस बी एल ट्रांसपोज। तो दिस इज अवर माइनस बी एल ट्रांसपोज। यू कैन सी एक्स वन वन माइनस वन माइनस वन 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 मिला, जो कि सेम है सी बी से। सो दैट्स वाई एक्स एंड सी बी इज सेम, है ना।
अगर हम सी बी लिखेंगे तो सेम एक्स और सी बी आया, सो दैट्स वाई थर्ड आइडेंटिटी हैज गॉट प्रूव, बट समहाउ के मैट्रिक्स हमने गलत ले लिया, इसलिए हमारा फर्स्ट और सेकेंड समहाउ प्रूव नहीं हो पाएगा, राइट? सो आपके कॉपी में आपके ये सारे मैट्राइसेस लिखे हुए हैं, सो आप लोग ये मैट्रिक्स लो और मैट्रिक्स लेके ये इस तरीके से हमें इनपुट देके हमें रिजॉल्व करके आंसर निकालना है. सो दिस वॉज ऑल अबाउट अवर फर्स्ट एक्सपेरिमेंट. फर्स्ट एक्सपेरिमेंट के कुछ वाइवा क्वेश्चन है, आप लोग लिख लो ये. वॉट इज ए ट्री? सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, आप लोगों ने इसके आंसर्स निकाल के एक अच्छे पेज पे लिख लेना है. ऊपर अपना नाम और रोल नंबर लिख लेना है और एक्सपेरिमेंट वन लिख लेना है. जैसे ही आपको इसका गूगल फॉर्म आएगा उसमें आप लोगों ने ये अपलोड कर देना है. सो दिस विल बी द सबमिशन ऑफ एक्सपेरिमेंट नंबर वन. ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज ए ट्री. सेकेंड क्वेश्चन इज व्हाट डज बस इंसिडेंस मैट्रिक्स डिस्क्राइब. बस इंसिडेंस मैट्रिक्स क्या डिस्क्राइब करता है वो लिखना है आपको. वॉट इज ए बेसिक कट सेट, सारे सिंपल सिंपल क्वेश्चन है. वॉट आर द रोज ऑफ ऑल द इंसिडेंस मैट्राइसेस, मतलब इंसिडेंस मैट्राइसेस के जो रोज है वो क्या है. तो ये रोज जो है वो एलिमेंट्स बताते हैं, तो ये आपको आंसर के फॉर्म में लिखना है. ऑल राइट, सो इज इट क्लियर? फर्स्ट एक्सपेरिमेंट, इज इट क्लियर एवरी वन? फर्स्ट एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया? दिस आर द सिंपल एक्सपेरिमेंट्स विच यू हैव टू परफॉर्म इन मैटलैब. अब किसी के पास अगर मैटलैब होगा, लैपटॉप में अगर मैटलैब इंस्टॉल्ड है, आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है, तो आप मैटलैब अगर इंस्टॉल्ड है तो उसमें ये एक्सपेरिमेंट आप लोगों ने कर लेना है. अदरवाइज इफ इट इज इंस्टॉलेबल इन द एंड्रॉइड मोबाइल, प्ले स्टोर में एक बार चेक कर लो, अगर एंड्रॉइड मोबाइल पे मैटलैब इंस्टॉल होता होगा तो आप लोग ये मैटलैब में कर लेना है. ओके, नाउ लेट अस मूव टू द सेकेंड एक्सपेरिमेंट. दिस इज अवर सेकेंड एक्सपेरिमेंट. ठीक है, सेकेंड एक्सपेरिमेंट हमारा इस तरीके से है. सेकेंड एक्सपेरिमेंट में हम बस एडमिटेंस मैट्रिक्स निकालने वाले हैं. बस एडमिटेंस मैट्रिक्स का आप लोगों को फॉर्मूला ऑलरेडी पता है. व्हाट इज द फॉर्मूला? फॉर्मूला इज वाई बस इज इक्वल टू ए ट्रांसपोज वाई ए. और उसके लिए हम ये एक सिंपल सा पावर सिस्टम नेटवर्क कंसिडर करने वाले है, और ये पावर सिस्टम नेटवर्क में हम सिस्टम को रन करने वाले हैं, राइट? सो उसके लिए हमें प्रोग्राम लगेगा. सो ऑब्वियसली वी रिक्वायर अ प्रोग्राम कोड. सो दिस इज अवर प्रोग्राम कोड विच यू आर सीइंग ऑन योर कंप्यूटर स्क्रीन. सो ये पूरे प्रोग्राम कोड को हमें रन करना है. दिस इज द मैटलैब प्रोग्राम कोड. वी आर नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरी लाइन ऑफ दिस कोड. सो ये प्रोग्राम के कोड में हमने क्या किया हुआ है, एक सैम्पल प्रोग्राम लिखा हुआ है जिसके हेल्प से हम कोई भी पावर सिस्टम नेटवर्क आए, हम उस नेटवर्क में एलिमेंट्स के जो वैल्यूज है वो अगर हम इंसर्ट करते हैं तो हमें जेड बस प्रोवाइड हो जाता है. अब जैसे हमने ये सैम्पल जेड बस लिया हुआ है, तो इसका प्रोग्राम लिख के हमने आउटपुट लिया हुआ है. आई विल शो यू द आउटपुट. इस प्रोग्राम के आउटपुट जैसे हम निकालते हैं, सो आई विल बी शोइंग यू डायरेक्टली द आउटपुट. व्हाट इज द आउटपुट? लेट अस सी. सो दिस वॉज द प्रोग्राम. एम ऑफ द प्रोग्राम टू फॉर्म द बस एडमिटेंस मैट्रिक्स यूजिंग सिंगुलर ट्रांसफॉर्मेशन मेथड फॉर ए गिवन पावर सिस्टम नेटवर्क. गिवन पावर सिस्टम नेटवर्क कौन सा है? जो अभी मैंने आप लोगों को दिखाया. ठीक है, सो इन दिस वे हमें आउटपुट मिलेगा. कैसे? देखो, सबसे पहले आउटपुट जो प्रोग्राम में हमने लिखा हुआ है, प्रोग्राम में हमने एंटर किया.